उसमें एक जेट कूल 360 टर्बो कूलिंग फैन दिया है। 360 टेक्नोलॉजी के बारे में आपको वीडियो में आगे जाकर गाइड करेंगे, वीडियो को पूरा गौर से देखिएगा। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का टर्बो कूलिंग जेट कूल फैन इन्होंने दिया है। इसमें जो टेम्परेचर को हम ऊपर नीचे कर सकते हैं, उसके लिए उन्होंने एक थर्मोस्टेट दिया है प्रीमियम क्वालिटी में। उसके बाद 3 शेल्फ्स दिए हैं, उस वेजिटेबल बॉक्स का लेदर जोन दिया है, फ्रूट बॉक्स का लेदर जोन दिया है। बेहतरीन क्वालिटी में 21860 मॉडल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में पहल का लेटेस्ट मॉडल आया है, जो कि न्यू प्रीमियम क्वालिटी और डिजाइन के साथ है। 10 साल कंप्रेसर की वारंटी के साथ है, 3 साल इसके इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की वारंटी है, 1 ईयर इसकी स्पेयर पार्ट्स की वारंटी है।